हे गाइस, मैं हूँ टीना ट्रेंडेड टेक से और आज मैं अनबॉक्सिंग एंड क्विक रिव्यू करने वाली हूँ Realme X2 Pro की, जो लॉन्च हुआ था 28 नवंबर को। सो फाइनली ये डिवाइस मेरे हाथ में आ चुका है, तो चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चीज़ मैं करने वाली हूँ वो है अनबॉक्सिंग। सो लेट्स स्टार्ट अनबॉक्सिंग। ओपनिंग द बॉक्स, द फर्स्ट थिंग वी गेट इज दिस स्मॉल बॉक्स। अंदर हमें यूजर मैनुअल और सॉफ्ट केस फॉर Realme X2 Pro मिल रहा है। तो आगे देखते हैं और क्या मिलता है। तो ये रहा Realme X2 Pro itself, a SIM eject tool, 50 watt super VOOC fast charging adapter और Type-C USB केबल। ये सारी चीज़ें हमें मिल रही है इस बॉक्स के अंदर। नाउ लेट्स टेक अ लुक एट द Realme X2 Pro। बाय द वे, ये डिवाइस आता है 2 डिफरेंट कलर्स में। वन इज लूनार वाइट एंड सेकेंड वन इज नेपच्यून ब्लू। हमारे पास जो है वो नेपच्यून ब्लू कलर वेरिएंट ऑफ Realme X2 Pro है एंड आई रियली अट्रैक्टेड विद दिस कलर। बैक कवर की बात करें तो ये सॉफ्ट है एंड ये डार्क ट्रांसपेरेंट बैक कवर है। तो चलो इसे मोबाइल में डालकर देखते हैं ये कैसा दिखता है। या इट स्टिल लुक गुड। रियर साइड की बात करें तो ये आता है क्वाड कैमरा सेटअप के साथ और सेकेंडरी माइक आपको टॉप साइड में देखने मिलेगा और लेफ्ट हैंड साइड में आपको वॉल्यूम बटन और राइट हैंड साइड में आपको पावर बटन एंड सिम ट्रे और लास्टली बॉटम साइड में आपको Type-C USB पोर्ट, हेडफोन जैक, माइक्रोफोन और स्पीकर देखने मिलेगा। तो चलो फ़ोन को स्विच ऑन करते हैं। तो ये डिवाइस रन होता है ColorOS 6 बेस्ड ऑन Android Pie ऑपरेटिंग सिस्टम। Now talking about the specs, the Realme X2 Pro is powered by Qualcomm Snapdragon 855 Plus processor paired with 8GB of RAM and 128GB of internal storage. डिस्प्ले पे आते हैं तो Realme X2 Pro वाटर ड्रॉप नॉच डिज़ाइन के साथ आता है और ये 6.5 इंच सुपर AMOLED फुल HD प्लस स्क्रीन डिस्प्ले है। The device is equipped with Adreno 640। गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए हमने PUBG टेस्ट किया डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में और हमने कोई लैग्स देखने नहीं मिला एंड इट वॉज फन टू प्ले ऑन दिस डिवाइस। Realme X2 Pro में डार्क मोड का भी ऑप्शन मिलता है। तो चलो देखते हैं कि डार्क मोड ऑप्शंस कैसा दिखता है इस फ़ोन में। सिक्योरिटी की बात करें तो Realme X2 Pro आता है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक के साथ। तो चलो टेस्ट करते हैं कि कितना फास्ट है इसका फिंगरप्रिंट सेंसर एंड फेस अनलॉक। यस, द फिंगरप्रिंट एंड फेस अनलॉक डिटेक्शन रियली स्मूथ एंड फास्ट है। जब बात आती है ऑप्टिक्स की तो Realme X2 Pro आता है 64 मेगापिक्सल along with 13 मेगापिक्सल कैमरा, 8 मेगापिक्सल मैक्रो कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर। तो चलो कैमरा ऐप ओपन करके कुछ पिक्चर्स क्लिक करके देखते हैं। तो लेट्स सी। इस ऐप पे आपको और भी ऑप्शंस देखने मिलेंगे जैसे कि पोर्ट्रेट, नाइट मोड, अल्ट्रा 64 मेगापिक्सल। तो ये रहा कुछ सैम्पल पिक्चर्स जो हमने क्लिक किए हैं Realme X2 Pro कैमरा से।
सेल्फी की बात करें तो Realme X2 Pro आता है 16 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा के साथ। जब हमने फ़ोन को स्विच ऑन किया था तो कुछ अनवांटेड ऐप्स हमें देखने मिले थे जो ऑलरेडी इंस्टॉल थे, बट द बेस्ट थिंग ये है कि हम इसे अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। बैटरी की बात करें तो Realme X2 Pro is powered by 4000 mAh बैटरी विद सुपर वॉक फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी और ये क्विकली चार्ज कर देता है 4000 mAh को इन जस्ट 35 मिनट्स। वाओ! तो आपको क्या ओपिनियन है इस प्रोडक्ट के बारे में, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और लाइक और सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत। थैंक यू फॉर वॉचिंग।